बहुत गंदा हो गया है घर, आज साफ कर लेती हूँ। अरे ये बेवड़ा कहाँ जा रहा है? चोरों की तरह गेट खोल रहा है। अरे भाई अच्छी तरह से गेट को बंद कर देता हूँ, कहीं चंपा मुझको देख ना ले, और आराम से सिगरेट पीऊंगा। चल आजा मेरी सिगरेट, और माचिस से जोड़ता हूँ अब सिगरेट को। जब तक मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अरे भाई चंपा का इतना डर है कि सिगरेट ही नहीं जल रही साली मेरे से। चलो चलता हूँ, दूसरी सिगरेट की व्यवस्था करता हूँ भाई।